अस्सलामुअलैकुम। हमारे साथ कुछ ऐसा हो जाएगा हमने सोचा ही नहीं था। होया यूँ कि हम लोग जाते थे वागनपाड़ा स्पीकर लेने, तभी बहुत बारिश भी होने लगी और हम लोग देखिए साइड में रुके हुए बारिश हुई और हम लोगों ने मीठा समोसा भी ले लिया खाने के लिए क्योंकि बहुत बारिश भी हो रही थी। फिर अचानक से लाइट भी चली गई और इतनी तेज़ बारिश हो रही थी, हम लोग इधर ही रात में 10 बजे फंस गए थे और इधर सनीचर मार्केट भी लगा था, चप्पल विप्पल पड़े हुए। मैं वीडियो नहीं बना पाया स्पीकर लेने का क्योंकि बारिश भी बहुत तेज़ हो रही थी और मोबाइल भी भीग गया था, टच काम नहीं कर रहा था इसके लिए। और देखिए यही वाला स्पीकर लिया, वो बहुत अच्छा था, प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छा बज रहा था और क्वालिटी भी बहुत अच्छी थी। चलिए मिलते हैं अगले ब्लॉग में, बाय बाय।